दोस्तों आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपने ख़ुद का नाम से रिंगटोन कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, कैसे करना है, मैं पूरा डिटेल्स के साथ आप बताऊंगा। तो चलिए बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा कि कैसे ये रिंगटोन मेक करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना होगा अपने मोबाइल के जो ब्राउज़र है, जैसे मैं क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर दिया। अपने क्रोम ब्राउज़र में जाके यहाँ टाइप करना है, गूगल में टाइप करना है नेम रिंगटोन। जैसे आप देख रहे हैं, मैं यहाँ टाइप करके मैं दिखा देता हूँ आपको नेम रिंगटोन। तो इसमें आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऐसा ही एक इंटरफेस खुल के आएगा। तो इंटरफेस में आपको जो पहला वाला जो लिंक है www.prokerala.com, तो इसमें क्लिक कर देना है। तो मैं क्या करूँगा दोस्तों, इसका लिंक मैं वीडियो के नीचे दे दूँगा, आप यहाँ से भी जा सकते हैं। तो चलिए यहाँ जाते हैं। यहाँ जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ नीचे स्क्रॉल करना है। ऐसा ही एक इंटरफेस आ गया, देखिए। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको क्या करना है, क्रिएट योर नेम रिंगटोन, यहाँ क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुल के आएगा। तो आपको क्या करना है, यहाँ पहला वाला जो बॉर्डर है इसमें आपका नाम डाल देना है। जैसे मैं एक नाम डाल दिया। देखिए नेम डालने के बाद जैसे आपको चूज़ टेक्स्ट मैसेज, आपको टेक्स्ट मैसेज में क्या लेना है, यहाँ कुछ ऑप्शन है। समवन कॉलिंग यू, यू हैव ए कॉल, यू जस्ट रिसीव ए टेक्स्ट मैसेज। आप यहाँ इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं, और आपको ये पसंद ना आए तो आप नीचे कस्टम भी लिख सकते हैं। तो मैं एक कस्टम करके दिखा देता हूँ। ये तो आप सबसे पहले मैं समवन इज़ कॉलिंग यू लगा के दिखा देता हूँ। समवन इज़ कॉलिंग यू, आपका जो फ़ोन का बैकग्राउंड म्यूजिक है, आईफोन रिंगटोन है, मैसेज रिंगटोन है, जो भी चूज़ करना है ऐसा ही एक चूज़ करके डाल दीजिए। इसके बाद आपको मेक रिंगटोन में क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करना है तो क्रिएटिंग रिंगटोन ऐसा एक आ गया। देखिए मेरा रिंगटोन अभी क्रिएट हो गया है। मैं प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। देखिए मेरा वीडियो में अभी प्ले कर दिया है। Mr. Saleh, someone is calling you. Mr. Saleh, someone is calling you. Mr. Saleh. रिंगटोन कस्टम जो पहला ऑप्शन दिया है हुआ है, उस ऑप्शन का है। अगर आप कस्टमाइज़ करना चाहते हैं तो यहाँ कस्टमाइज़ में क्लिक करके आप ऐड कस्टम मैसेज यहाँ डाल के आप यहाँ कुछ भी लिख सकते हैं। जैसे मैं एक यहाँ सेंटेंस लिख देता हूँ, प्लीज़ फ़ोन उठा। ऐसा ही मैं एक कस्टम टेक्स्ट लिख दिया। इसके बाद आपको क्या करना है, अगर आप इसका जो बैकग्राउंड म्यूजिक चेंज करना चाहते हैं तो मैं एक आईफोन का रिंगटोन इसमें दे दिया। इसके बाद आपको मेक रिंगटोन में क्लिक करना है। जैसे मेक रिंगटोन में क्लिक किया, देखिए फिर एक बार क्रिएटिंग हो रहा है। अभी क्रिएट हो गया है तो इसको प्ले करके मैं देख देता हूँ। चलिए अभी प्ले होगा जो रिंगटोन है। Mr. Saleh, please phone Utah. देखिए मेरा जो कस्टम मैसेज ये Mr. Saleh, please phone Utah. आप रिंगटोन क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ डाउनलोड MP3 में जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये रिंगटोन आपका डाउनलोड हो जाएगा। देखिए डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया अभी, तो अब डाउनलोड भी हो गया है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो के नीचे लाइक कर दीजिएगा। कोई भी दिक्कत है तो वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए।